अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं मौजूद हूँ अपनी साइट पे जी ब्लॉक में। ये आपको पीछे नज़र आ रही है। इसकी मैं कंप्लीट वीडियो आपको टिकटॉक पे शेयर कर देता हूँ जितना भी हमारा काम हुआ है। ये 2017 में अगर आप भी अपने घर के लिए कंस्ट्रक्शन डिज़ाइन का काम कराना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको मैं एक और चीज़ दिखाता हूँ कि जी ब्लॉक में लाइट का बड़ा इशू है। जब भी काम शुरू करें तो आप अपने लिए सोलर सिस्टम लगा दें। ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये मैं पहले लगवा ली है। तो हमारे लिए एक तो जनरेटर से बच गए हैं और हमारी जो सारा दिन दफ्तर का काम है, पानी का काम है, वो बआसानी हम पूरा कर सकते हैं।